आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। डिस्प्ले यूनिट है, उसे मशीन से कैसे आपको निकालना है और उससे रिलेटेड सारी मशीनों में कैसे आप निकाल सकते हैं पैनल को और उसे रिपेयर कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। इस मशीन को आप 3225, 3045, 3030 दैट्स मीन 30 सीरीज की जितनी भी या इसके ऊपर इस टाइप की दिखने वाली मशीनें जो इस तरह दिखती है, ऐसी मशीनों में अगर आपको डिस्प्ले रिपेयर करना है, फर्स्ट अगर आपको इसका पैनल निकालना है, ये अगर डिस्प्ले यूनिट इसको निकालना है तो सबसे पहले आप राइट डोर ओपन कर लीजिए। ये आपने इसका राइट डोर ओपन कर लिया है। करके उसको मूव कीजिए और ये बाहर निकल जाए। इसका एक कनेक्शन रहता है, आप कनेक्शन चाहे यहां से निकालो यहां से निकालो, दोनों ही सही है, जैसा भी निकल जाए। ये पैनल आपका होगा। इसके स्विचेस चेंज करने हैं या डिस्प्ले टच प्लेट कुछ भी चेंज करना है तो आप किस तरह चेंज कर सकते हो वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले इसको स्टेबल सामने रख लेते हैं। इसके जो बटन्स हैं उनको सेट कर लेंगे। स्टेप्स किसके बाद क्या लगना है, ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसके बाद कौन सा बटन लगाना है। अगर ये आप प्रॉपर रखोगे तो आपका जो यूनिट है वो एज अ फास्ट क्लियर हो जाएगा। कौन सा बटन कहाँ रहना चाहिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद आपको ये कहाँ रखना है, बहुत सिमिलरली और एक स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें प्रोड्यूस कर दी जाती है। और ये रख दिया मैंने, ये रख दिया। अब अगर आप इसे ध्यान दोगे तो ये आपका इस बटन का यहाँ क्या रहता है आपको बता दूं मैं, यहाँ आपका कंट्रोलर रहता है डार्क लाइट का। अब इसका पीसीबी इसमें लगाएंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है। सबसे पहला तो ये देखिए इसका रेगुलेटर डार्क लाइट का, उसे इस तरह टच कैसे बिठाने का, टच हमको कैसे बिठाना है इसी पीसीबी से तय होता है कि आपका टच प्लेट कैसे बैठेगा। तो ये एंगल ऐसे ही लगने वाला है। तो मैं इस टच को क्या करता हूँ, यहाँ सबसे पहले रख दिया क्योंकि इसमें साइड सपोर्टर्स लगे हुए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको। और दूसरी बात, इसके साथ हम चिपका भी सकते हैं इसको। ये जो डिस्प्ले, तो आप डिस्प्ले के साथ लगा रहेगा या परमानेंट कर दोगे तो बाय मिस्टेक कभी कभी क्रैक हो सकता है या अदर बहुत सारी ऐसी इश्यूज होते हैं। कब क्या क्योंकि ये वायरिंग जो है प्रॉपरली यहाँ आके टच होना चाहिए, ठीक है, ये अंदर प्रॉपर पिनअप के पास लगना चाहिए। अब इसके बाद ये कनेक्टर है, इस कनेक्टर को सिर्फ यहाँ अटैच करिए, ठीक है, इसको थोड़ा आप कीजिए। टच डिस्प्ले आपने कनेक्ट कर दिया। अब इसके बाद ये पोजीशन है, इसको प्रॉपर सेटअप के साथ ही लेके जाने का, ऐसा नहीं। और इसको सब में अलग अलग टाइप के पीसीबीज लगे रहते। सबसे पहला प्रोसीजर ये कवर। अब ध्यान देने वाली बात है कि ये कवर कैसे कहाँ बैठेगा। यहाँ एक एंगल भी रहता है, वो ये एंगल है। इसको लगाने के बाद ही लगाना ज्यादा बेटर है। रीजन मैं बताता हूं, क्योंकि अगर आप ऐसे ये लगा दिए तो ये क्या होगा, ये एक जगह स्टेबल हो जाएगा। बट ये मेटल है तो मेटल में छोटे रिंग वायर इस तरफ लगा दिया तो फटाक से इसकी स्क्रू लगा दो, क्योंकि थोड़ा भी जल्दबाजी करोगे आप, ये मॉडल कैसा है और उसी हिसाब से इसको सेट कर दीजिए, ठीक है, और ये लग जाएगा। साइड के जो स्टेपर्स हैं उनको सेट कर लीजिए। इसके प्रॉपर आ गया तो इसको केवल दबा दीजिए। ये वायर को इस तरफ से ले लेने का तो प्रेशर देने में इजी रहेगा। अब ये पैनल पूरी तरह ठीक है। ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए मेरे दोस्तों, मेरे जो भी आप समझ सको।